हेलो दोस्तों, प्रणाम को कहते हैं आप लोग। वेलकम के ब्लॉग में। आज बनाने वाली हूँ मैगी। पानी, हल्दी बोतल, नमक और मिर्ची बोतल, अमूल बोतल, मैगी मसाला और मैगी और दूध। आज बनाएंगे अलग मैगी बनाने के लिए चाहिए दूध। चलिए बनाते हैं। चलिए किचन में चलते हैं। मैं ऊपर तक नहीं डाली हूँ। आप क्या करूँ? आटिया शेयर करते हैं। चलिए देखा थोड़ा पकने फिर मैं डाला था और पकने दो। ये दूध डाले। मैं क्यों क्या मेरे जैसा लग रहा है। अब चले के अमूल बटर थोड़ा और पकने चाहिए। मैगी पक गई तैयार है। करके देखते हैं कैसे बनना है। थोड़ा से और बटर डालते हैं। मुझे पसंद है चपाती और आपको क्या पसंद है? और मैंने तंदूर पटाया। चलिए मैगी टेस्ट करते हैं। ये तो बहुत टेस्टी है। माशाअल्लाह, बहुत यम्मी है ये तो। आप लोग कैसे पटाते हैं? एप्पल ऐसे करके खाए। काफी देखो और यम्मी है। खाओ सबसे। भाई तो पिलाता है।